नाहमदी एक बूढ़ी औरत का किस्सा जो अक्सर आप सुनते रहते हैं जो घर का सामान बांध के अपने दरवाजे पर बैठी हुई थी और इसने सुना था कि मक्के में एक जादूगार आया है जिसे मिलता है इसका दीन छीन लेता है इसने सोचा सारी जिंदगी बहुत परस्ती की है इनसे वफ़ा की है इनके कसीदे पड़े हैं तो मैं कैसे इनको तो छोड़ दूँगी तो उसने आखिर ये फैसला किया कि मैं ये शहर ही छोड़ देती हूँ कहीं ऐसा ना हो उससे मुलाकात हो जाए और रहती हूँ वो बूढ़ी औरत घर के थड़े के ऊपर समान बांध के बैठी हुई थी हजूर भी वहां से गुजरे तो उसने देखा और कहा भतीजे ये समान मेरे सर पर ने उठाया देखा तो बोझल था और वजनी था बुढ़िया को देखा तो कमजोर थी तो हजूर ने फरमाया अगर तो चाहती हूं, मैं उसने बड़ी मेरी तो औलाद तो नहीं है मैं तो छोड़ जा रही छोड़ी रास्ते में हजूर सामान उठाया हुआ है और बुढ़िया से बातें भी करते जा रहे हैं आप वसल्लम है ने बुढ़िया से पूछा जा रही है। तो उसने कहा सुना है यहाँ एक जादूगर आया है जो तो लोगों का धर्म लूट रहा है लोगों का तीन लूट लेता है। तो मैंने सारी जिंदगी बुतों से वफ़ा की है मेरे अबाव अजाद ने भी बुतों से वफ़ा की है मैं चाहती हूँ कि दीन इध हाथ से छूट न जाए आखिर शहर में रहती हूँ कहीं मिल न जाए तो मैं चाहती हूँ मैं शहर छोड़ जाऊँ ज़िंदगी की चंद सांसें बाकी जासी हैं जासी मैं वफा के साथ।, साथ तो गुजार तो इस बुढ़िया ने कहा मैं तो वफादारी करना चाहती हूँ और मैं शहर मक्का जा मका जानती हूँ इस शहर को शहर जमाल कहती है शहर खब कहते हैं लेकिन मैं इस शहर को छोड़ के जा रही है खैर हजूर सल्हसम ने कुछ नहीं कहा इसका सामान मे नहीं दिया फर्माया ठीक है जाओ इसका सामान उठाया जहाँ तक इसने जाना समान पहुंचाया सामान करके पलटने लगे तो इसने कहा जवान अपना नाम तो बताओ लोग कहेंगे मक्का छोड़ाई हो तो बताऊंगी कि एक जादूगर के दुख से छोड़ाई। तो वो कितना बुरा भला कहेंगे शहर मक्का को जिस मक्का से लोग नकल मकानी पर मजबूर हो गए हैं तो मैं उन्हें ये भी बताऊंगी कि जिस मक्के में जादूगर रहता है कितना अच्छा नौजवान भी रहता है

इसने जब नाम नाम सुना तो इसी वक्त कलमा पढ़कर इस्लाम के दामन से वो ओब्स्ता हो गई अल्लाह ताला हमें भी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम की शान को समझने की तौफीक तो अता फरमाए आमीन अम्मा अलैना इलल बला कुल